So hi everyone, hi Shivani ma'am, hi Shweta, hi users. So there are a lot of users today. So hi to each and every one of you. Hi Sonali ma'am, hi Shreya, hi Alka ma'am, Rushika, Ranjana. So hi to each and everyone who's present over here, and wish you a very very happy Diwali. So can we start the class? Yeah, great. Okay, so before we go ahead, just let me know if the screen is visible. Okay, thank you so much for taking out time to learn about this beautiful workshop that is known as signature analysis. So somebody has actually said it very accurately. Signature analysis is something jisse hum logo ki personality ke bare mein jaan sakte hain by just looking at their handwriting or by just looking at their signatures. Now, before we go ahead, let me introduce myself. My name is Sahiba Aivasudev. I'm a graphologist, signature analyst, drawing and doodle analyst, vision board educator, behavioral therapist, tarot card reader, clinical hypnotherapist, and international angel card practitioner. Now, I would like to know from you all, when was the first time you had formed your signature? Aap logon ne apna pehli baar apna signature kab form kiya tha? Anyone? Like, did you spend hours thinking ki okay, mujhe mera signature aise nahi chahiye, mujhe thoda lamba chahiye, thoda sa, it has to be round, it has to be little curved, like likha phada aur phir uske baad dobara se repeat kiya aur phir scribble kiya apne signatures ko, like did you actually spend like that time like that? 9th standard 10th standard. Okay. So everybody is agreeing ki time lagakar soch ke laga signature form kiya ki ha mera signature mere papa ki tarah hona chahiye, mera signature meri teacher ki tarah hona chahiye, meri friend ka s bada acha hai, mujhe ye s is format mein hona chahiye. Like hum kisi na kisi se influence hokar apna signature form karte hain. Yeah, okay, so Bhakti ma'am is saying ki jo form kiya tha wo abhi bhi waisa hi hai. Great. So you have actually, given it a thought ki mera signature aisa hona chahiye, and then you designed your signature. Now, signature is your personal logo. Jab hum personal logo ki baat karte hain, basically it tells ki who you are. Ye kahin na kahin consciously form kiya gaya hai. Kahin na kahin hum kisi se influence hokar apna signature form karte hain. जैसे कई लोग बॉलीवुड एक्टर से इन्फ्लुएंस हो जाते हैं, कई लोग अपने पेरेंट्स से इन्फ्लुएंस होते हैं, कई फ्रेंड से होते हैं, कई टीचर से होते हैं. I'm really sorry, I have a very bad throat today. Yeah, sorry. Just a second. I'll just take one second. So, आप जिससे भी इन्फ्लुएंस होते हैं तो कहीं ना कहीं जो आपका जिससे आप इन्फ्लुएंस होते हैं, दैट पर्सन बिकम्स योर साइकोलॉजिकल पेरेंट, एंड योर साइकोलॉजिकल पेरेंट एंड योर बायोलॉजिकल पेरेंट्स आर टू डिफरेंट, बिकॉज बायोलॉजिकल पेरेंट्स आर योर बायोलॉजिकल पेरेंट्स, बट साइकोलॉजिकल पेरेंट्स कैन बी एनीवन जिससे आप इन्फ्लुएंस होते हैं, बॉलीवुड एक्टर भी हो सकता है. Now, कहीं ना कहीं सिग्नेचर हमें ये बताता है कि आपका पब्लिक फेस क्या है, व्हाट डज द पर्सन वांट्स पीपल टू लुक हिम एट, कि ये बहुत ही डोमिनेटिंग है, ये लीडर है, ये कॉन्फिडेंट है, मैं क्या चाहती हूँ दुनिया मुझे किस तरह से देखे. सो इट शोज व्हाट ही वांट्स पीपल टू सी हिम एज. नाउ इट गिव्स अस अ फेयर आइडिया अबाउट योर फैमिली एंड योर प्रोफेशनल लाइफ. नाउ कैन यू ऑल गेस कि आपके सिग्नेचर से हमें क्या क्या बातें आपके बारे में पता चल सकती है? नो वन? क्या क्या पता चल सकता है? नो, ज़ोया सिंह नो. सिर्फ पर्सनालिटी? ओके, बिहेवियर, इनसिक्योरिटीज, कॉन्फिडेंस, व्हाट एल्स? कैरेक्टर, डोमिनेशन. वेरी वेल सेड, राइट. So, आपके सिग्नेचर से हमें आपकी स्ट्रेंथ, आपकी वीकनेस, आपकी पर्सनालिटी, आपका प्रोफेशनल लाइफ, आपकी पर्सनल लाइफ, रोल ऑफ अ फादर एंड मदर का मतलब है मैं मम्मी से इन्फ्लुएंस्ड हूँ कि मैं पापा से इन्फ्लुएंस्ड हूँ,
मेरा पार्टनर मेरे पे डोमिनेटिंग है या मैं अपने पार्टनर पे डोमिनेटिंग हूँ. थॉट्स करियर के बारे में, थिंकिंग प्रोसेस, लाइफ में आप कितना रिस्क लेने को तैयार हो, आपकी अबिलिटीज, कैपेबिलिटीज, आपकी इमेज अपने आप को लेकर क्या है, ये सब हम आपके सिग्नेचर से पता कर सकते हैं. नाउ लेट्स टेक केस स्टडी नंबर वन. ओके, सो अभी मैं आई एम जस्ट यू नो स्क्रीन शेयर अपन कर रही हूँ बिकॉज आई नीड व्हाइट बोर्ड. ओके, नाउ दिस पर्सन्स नेम इज राहुल अरोड़ा. अब राहुल का प्रॉब्लम क्या है कि राहुल जब भी जहां पर भी जाता है उसकी इमेज कहीं ना कहीं खराब हो जाती है, राइट? सो व्हाट इज राहुल डूइंग? राहुल इज फॉर्मिंग हिज ओन नेम एंड उसके बाद राहुल अपना नाम खुद काट रहा है. ये देखो, कटिंग योर ओन नेम. तो जब भी आप अपना नाम काटते हैं तो कहीं ना कहीं आप अपनी इमेज को काट रहे हो, आप अपनी पर्सनालिटी का एक हिस्सा काट रहे हो. आप जब भी नाम बनाएंगे कुछ ना कुछ ऐसा करेंगे कि आपका नाम खराब हो जाएगा. ठीक है, जस्ट सेकेंड. ओके, नाउ इज द स्क्रीन विजिबल टू एवरीवन? इज द स्क्रीन विजिबल? या ओके, नाउ लेट्स टेक केस स्टडी नंबर टू. अच्छा, आप में से ऐसे कितने लोग हैं जो अपना फर्स्ट इनिशियल, मतलब अगर किसी का नाम पूजा है तो वो सिर्फ पी लिखते हैं, अगर किसी का नाम श्वेता है तो वो सिर्फ एस लिखते हैं, एंड देन दे पुट दिस ऑन. एनी वन ऑफ यू? श्वेता मैम, रश्मि मैम. रश्मि मैम, कैन वी हैव यू ऑन स्क्रीन? कैन यू अनम्यूट योर सेल्फ? ओके, आई गेस इट्स रश्मि मैम. एक सेकेंड, मैं करती हूँ. रश्मि, यू अनम्यूट योरसेल्फ, आई हैव गिवन द ऑप्शन. यस, हाँ जी, हेलो, हाय मैम. हाय हाय रश्मि, हाउ आर यू? गुड मैम. ओके, सो रश्मि, जस्ट वांटेड टू नो दैट यू राइट योर फर्स्ट, लाइक आर लिखते हो देन योर सरनेम? आर देन माय फादर नेम, सो बी एंड देन माय सरनेम. इज इट पॉसिबल दैट कैन यू शो योर सिग्नेचर्स टू अस? ओके, see this. So you write R and then H is your father's name and then is Sharma, right? Yeah. Okay. So Rashmi ma'am, can I ask you one thing? Do you sacrifice yourself for the family? Do you keep your family first and yourself later? Yes, right. Great. Thank you. Okay. So now do we have anyone who writes their first name, like initial, जैसे Rashmi ma'am का R है, आर लिखने के बाद या अपना फर्स्ट नेम लिखने के बाद दे सर्कल देयर इनिशियल एंड देन दे राइट द सरनेम? अर्चना मैम, अर्चना मैम, कैन वी हैव यू ऑन स्क्रीन? हाय अर्चना मैम. ओके, सो रेणुका, रेणुका मैम, आर यू देयर? एनीवन? रेणुका मैम, आर यू देयर?
or anyone who writes their first name like this initial and then they circle it and then they write their surname. Lavza. Okay, so Lavza, can you unmute yourself? So Kuljeet ji, aap bhi aise likhte hain kya? Host is not allowing. Okay. Let me check. I've given the option already, ma'am. I've given the option. Yes, okay. I received the option. Okay, yeah. Yeah, tell me. जी मैं अपने सिग्नेचर इस टाइप से करती हूँ कि मेरा नाम अस्मा है तो मैं पहले ए को थोड़ा सा सर्कल में कवर करके थोड़ा डिफरेंट टाइप से फिर मैं अपने बाकी के थ्री लेटर्स लिखती हूँ अपने नेम के. No, can we see your signatures? Is it possible? Of course. No. But isme aap apna surname pura likh rahe ho and then you are writing your L and then circling it. Ye ASMA type se main surname nahi karti apna signature mein only name karti. No, I need the person who writes his first initial and then the surname or apne first initial ko circle kar. Surname okay. Hota hai. Anyone? If no one, then I can continue. Okay, then I'll continue. Okay, ji. So now what happens is that there's a client. Yeah, there's a client whose name is Vinny. So Vinny Sharma. So what Vinny has done is Vinny has written W, circled it, and then she's written Sharma. Now, आपको इतनी space देनी थी, आपको इतनी जगह मिलनी थी, आपने उस जगह को sacrifice करके इतनी जगह ले लिया, थोड़ी सी जगह ले लिया, ठीक है? अब आपको जो जगह मिलनी थी, मगर आपने अपने आप को sacrifice किया और आपने family को पहले रख दिया. शर्मा पूरा कर दिया बट W को मैंने छोटा विनी को छोटा करके W कर. अब मैंने W करा और साथ में ही मैंने आगे एक वॉल लगा दी, एक बलून लगा दिया. नाउ लेट्स से दैट आई एम टॉकिंग टू यू एंड मैं अपना इस तरह से अपने आप को कवर कर देती हूँ. कैन यू लुक एट मी? क्या आप मेरे को देख पा रहे हो? नहीं. क्या आप देख पा रहे हो कि मैं क्या कर रही हूँ, कैसे बात कर रही हूँ, क्या मेरी आंखें हैं? क्या नहीं देख पा रहे हो? राइट, क्योंकि एक वॉल क्रिएट हो. उसी तरह से जब ये सैक्रिफाइस करते हैं फॉर द फैमिली, क्योंकि शर्मा पूरा है और विनी को W कर दिया, अब नाउ दे आर सैक्रिफाइसिंग, शी इज सैक्रिफाइसिंग फॉर द फैमिली, बट द फैमिली इज नॉट एबल टू सी. साथ ही साथ में आपका टैलेंट, आपका जो नेचर है, आपकी अबिलिटीज, कैपेबिलिटीज इन योर प्रोफेशनल लाइफ ऑल्सो, पीपल आर नॉट एबल टू सी इट बिकॉज कहीं ना कहीं इट इज बिहाइंड अ वॉल. It is behind a balloon or a some kind of a wall. तो आप भी कितना भी talent क्यों ना हो, लोग उसको देख नहीं पाए. Now, placement of signature. Placement of signature का मतलब है. Now I'll use the whiteboard. Now let's say that I give you a A4 sheet. ठीक है? Let's say ये A4 sheet है. And A4 sheet पे I tell you to write your signature. Now, आप अपना signature कहाँ करना पसंद करते हैं? Left side पे, middle पर, या right side पर? Now, let's say people who, you know, आप अपना left side पर करते हो signature, left side of the page पर. People who do it on the left side of the page. ये लोग कभी भी family से बाहर नहीं, because left side is related to your roots, to your family. ये कभी भी अपनी family से बाहर नहीं जाए. जो लोग मिडल में करते हैं, सो व्हाट आर दे डूइंग? मिडल ऑफ द पाथ. मिडल ऑफ द पाथ का मतलब है कि अगर मम्मी ने बोल दिया कि आपको शाम को 7 बजे घर पे आना है, तो 6:59 पर वो घर के बाहर होंगे, मगर 6:59 पे वो घर नहीं अंदर एंटर करेंगे. वो पूरा एग्जैक्ट 7 बजे तक घर के बाहर रहेंगे. जो उनकी बाउंड्री है वो 7 बजे ही डॉट घर के अंदर कदम रखेंगे, मतलब कभी भी वो अपनी बाउंड्री क्रॉस नहीं करेंगे. नाउ पीपल हु राइट इट ऑन द राइट साइड,
ऐसे लोग अपने डिसीशंस लाइफ में थोड़ा सा फास्ट ले लेते हैं, यू नो फास्ट डिसीशंस लेते हैं कहीं ना कहीं. नाउ लेट्स से कि आपको मैं जस्ट नाउ लेट्स से कि आपको मैं दोबारा से एक शीट देती हूं, और शीट देने के बाद आप अपना सिग्नेचर जो है अब कहां पे करोगे. अगर लेट्स से कि आपका स्क्रिप्ट जो भी आपने लिखा है बॉक्स के बाहर जाकर, बॉक्स के बाहर कोई भी नहीं जाएगा, सो आइदर इट इज ऑन द लेफ्ट साइड, मिडिल साइड और द राइट साइड, लाइक वो हमें पेज के मार्जिन के अकॉर्डिंगली डिसाइड करना है कि पेज में कहां ये लेफ्ट में जा रहा है, मिडिल में जा रहा है कि राइट में जा रहा है. नाउ अगर आपका स्क्रिप्ट यहां पर खत्म हो जाता है एंड लेट्स से कि आपका सिग्नेचर यहां पर है, कहीं यहां पर है या यहां पर है, फार फ्रॉम द स्क्रिप्ट मतलब दूर है, ये स्क्रिप्ट से दूर है, राइट, फार फ्रॉम द स्क्रिप्ट. नाउ ऐसे लोग क्या है, ये लोग कहते हैं कि वॉट एवर इज रिटन वी डू नॉट एग्री टू, आइदर इट्स अ लाई और वी आर राइटिंग इट इन अ प्रेशर. एग्जाम्पल, सो देयर वाज वंस अ गर्ल इन माय क्लास, सो यू नो वो क्लास ले रही थी और क्लास करते करते उसने शी स्टार्टेड राइटिंग अ लेटर टू हर कजन, एंड द मिनट शी स्टार्टेड राइटिंग उसने कहीं अपना लेटर यहाँ लिखा और सिग्नेचर कहीं नीचे लिखा, मतलब दूर लिखा. एंड आई आस्क्ड कि बेटा आपका लेटर ऊपर खत्म हो रहा है, सिग्नेचर आप यहाँ पे खत्म कर रहे हो. कहती मैम आई मेरे को बस लेटर लिखना है, मैं मेरे पेरेंट्स ने मुझे बोला है लेटर कंप्लीट करने के लिए, बिकॉज समवेयर डाउन द लाइन दे हैव टोल्ड मी टू राइट अ लेटर टू माय कजिन एंड ही इज द एल्डेस्ट इन द क्लैन एंड आई एम द यंगेस्ट इन द क्लैन, मीन्स वी हैव अ एज गैप ऑफ 20-25 ईयर्स. सो इफ शी वॉज राइटिंग यू नो यू आर अ लविंग ब्रदर टू मी, आई रियली लव एंड रिस्पेक्ट यू, शी वॉज नॉट एग्रीइंग टू इट, उसने अपना बचपन उसके साथ बिताया ही नहीं है, तो हाउ कैन शी राइट दिस दैट यू नो यू आर अ वेरी लविंग ब्रदर टू मी. सो वट एवर शी वॉज राइटिंग शी वॉज नॉट एग्रीइंग टू इट. सेकेंड, नाउ लेट्स से पीपल हु राइट द स्क्रिप्ट ओवर हियर एंड अपना सिग्नेचर कोई यहां यहां या यहां करते हैं, दैट इज नियर टू द स्क्रिप्ट, पास है स्क्रिप्ट के पास, नियर टू द स्क्रिप्ट, दे से दैट वट एवर इज रिटन वी एग्री टू इट, जो भी लिखा है सच लिखा है, हम मानते हैं कि जो लिखा है सच लिखा है. सेकेंड, सच पीपल वॉन्ट टू बी अ पार्ट ऑफ द ग्रुप, दे के नॉट स्टे आइसोलेटेड, इनको हमेशा लोग चाहिए अपने आस पास, दे वॉन्ट पीपल, आइदर चाहे दे आर टॉकेटिव चाहे दे आर नॉट टॉकेटिव, बट दे नीड पीपल अराउंड. Now, let's say height of the signature. Height of the signature का मतलब हो गया कि जो लोग अपने signatures extra large लिखते हैं. Extra large का मतलब हो गया, एक है जिसकी height थोड़ा सा बड़ा signature है, but कई लोग हैं जो बहुत ही बड़ा लिखते हैं. ठीक है, अगर आप देखें इट्स एक्स्ट्रा लार्ज, सो सच पीपल आर एग्जैजरेटिंग ऑफ व्हाट दे आर राइट ऑफ व्हाट दे आर शोइंग टू द पीपल. ग्राफोलॉजी का एक बहुत बड़ा रूल है, नंबर वन, अगर कोई भी चीज एक्सेस में है देन द पर्सन इज शोइंग ऑपोजिट टू व्हाट ही इज डूइंग, मींस अगर मैं यहां पर दिखा रही हूं कि मैं बहुत कॉन्फिडेंट हूं, सच पीपल आर नॉट कॉन्फिडेंट एट ऑल, but they are showing that they are confident because it's extra large. Second, agar hum dekhte hain ki kahi log aise hain jo chota chota likhte hain, aap mein se aisa koi hai jiska first initial jo hai, first initial small letter mein, any one of you, I'm sure koi bhi nahi hoga, but any one of you. दिव्या मैम
आप लाइक कैन यू जस्ट शो योर सिग्नेचर्स? लाइक आप डी स्मॉल लिखते हो, स्मॉल डी लिखते हैं? ओके स्मॉल डी लिखते हो आप? ओके आई विल जस्ट शो इट. Now let's say if a person, I'm assuming, I'm not saying that she is writing like this, but I am assuming. Can you see the whiteboard? Whiteboard visible hai? Yes, yes, okay. Now let's say if a person is writing like this. ठीक है, अब मैंने इसमें क्या करा है, मैंने फर्स्ट अल्फाबेट अपना स्मॉल लिख दिया. ये गलत है क्योंकि कहीं ना कहीं आई एम नॉट फीलिंग गुड अबाउट माई सेल्फ, आई एम नॉट फीलिंग कॉन्फिडेंट अबाउट माई सेल्फ, और ये गलत हो जाएगा. हमें हमेशा थोड़ा सा कॉन्फिडेंस अपने आप में रखना जरूरी है. सो अगर कोई इस तरह से लिख रहा है, आई विल एडवाइज टू राइट इट इन द फर्स्ट अल्फाबेट एटलीस्ट कैपिटल, एटलीस्ट द फर्स्ट अल्फाबेट कैपिटल. ओके नाउ अगर आप में से ऐसा कोई है जो सिर्फ कैपिटल्स में लिखता है, लाइक ओनली कैपिटल्स. नाउ कैपिटल्स में क्या है, अगर कोई भी इंसान सिर्फ कैपिटल में लिख रहा है, आप ये सोचो कि कोई जा रहा है और अचानक से कहीं पर कोई कैपिटल में चीज लिखी है, आप पलट के पीछे पलट के देखते हो कि लिखा क्या है, अटेंशन सीकिंग हो जाता है. सो सच पीपल आर अटेंशन सीकर्स, नंबर वन. नंबर टू, कोई भी कभी आप देखोगे कि कहीं पर भी अगर कोई कैपिटल सिग्नेचर करता है ना, आप सबसे पहले बोलते हो अरे यार क्या पर्सनैलिटी है बंदे की, कितना बड़ा बड़ा लिखा हुआ है, बहुत ही कॉन्फिडेंट है, लीडरशिप क्वालिटी बहुत ही अमेजिंग है. बट अगेन ग्राफोलॉजी का रूल नंबर वन, एनीथिंग एक्स्ट्रा हम कभी भी कैपिटल्स में नहीं लिखते, पूरा पूरा पूरी चीज कैपिटल्स में नहीं. एनीथिंग एक्स्ट्रा इज ऑलवेज द ऑपोजिट टू व्हाट द पर्सन इज शो. तो अगर ये इंसान ये दिखा रहा है कि ये कॉन्फिडेंट है, लीडरशिप क्वालिटीज बहुत है, तो ऐसे लोग आर नॉट कॉन्फिडेंट. नंबर वन, दे डू नॉट हैव लीडरशिप क्वालिटीज. Three things that you should be avoiding in your signatures. Number one, अब ध्यान से देखिए, ये जो लाइन है ये एस से एल तक नहीं गई है, ये एल से एस तक आ रही है. That means, जब भी इंसान आगे की तरफ बढ़ना चाहेगा, जिंदगी इसको पीछे की तरफ पलटेगी, पीछे की तरफ जाएगा. ये कभी भी आगे नहीं बढ़ पाएगा, ये जब भी आगे बढ़ता है जिंदगी इसको दो कदम पीछे ले. Now, people who write their signature as this, last alphabet जो है that drops down. अब नाम वही है, साहिल नाम ही है, एल जो है वो ऊपर की तरफ नहीं गया, नीचे की तरफ गिर रहा है. अब ऐसे लोग जिंदगी में किसी भी हाइट पर जाते हैं और ऊपर से नीचे गिर जाते हैं, मतलब एकदम से कुछ ना कुछ करेंगे, जॉब चेंज हो जाएगी, मतलब कभी भी आगे बढ़ेंगे और ऊपर से एकदम से नीचे गिर जाते. नेक्स्ट, कटिंग योर ओन नेम किसी भी फॉर्मेट. आई विल जस्ट शो यू वन example. I guess, yeah. Can you see over here? Can you see the screen?
यहाँ पे देखिए सीजर फॉर्मेशन आ रही है, ठीक है, ये आर जो है पूरा सीजर फॉर्मेशन में आ रहा है, रश्मि मैम आई टेक योर क्वेश्चन लेटर, ठीक है, सीजर फॉर्मेशन में आ रहा है. नाउ such people will either have a surgery, accident or any kind of fracture. ठीक है, तो अपना नाम कभी भी आप नहीं काटेंगे, पहला पहली चीज. सेकेंड, हमेशा अपना लास्ट अल्फाबेट, चाहे वो एल है नेम का, एच है, ए है, उसको हमेशा ऊपर की तरफ लेकर जाए. क्लियर, इज दिस क्लियर? नाउ लॉट ऑफ पीपल वॉन्ट टू नो कि सिग्नेचर एनालिसिस क्या एक्चुअली में इंपॉर्टेंट है. सो यू नो एज कृतिका ने बहुत पहले एक बात कही थी कि चाहे आप टीचर हो, नाउ लेट्स से इफ यू आर इनटू अ मार्केटिंग लाइन, ठीक है, अब मैं अपने क्लाइंट, हमें फॉर्म मिलता है, हम फॉर्म भर के देते हैं अपने हर क्लाइंट, चाहे क्लाइंट चीज ले नहीं ले वो बात की बात है, पर हम हमेशा फॉर्म भरते हैं, राइट, सिग्नेचर हमेशा करते हैं. अब अगर सिग्नेचर देख के मुझे ये पता चल गया कि मेरा क्लाइंट यू नो लॉजिकल थिंकर है या इमोशनल थिंकर है, मैं उसी बेसिस पे अपना प्रोडक्ट बेच सकती. अगर मैं टीचर हूं, मैं अपने स्टूडेंट्स को गाइड कर सकती. सेकेंडली, मेरे ही बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने मैं, और साथ में मैं खुद बहुत सारे स्कूल्स के साथ कोलैबोरेटेड. स्कूल्स के साथ कोलैबोरेशन का मतलब हो गया कि आप टीचर्स को ट्रेन कर रहे हो, स्कूल्स में जाके 8, 9, 10 स्टैंडर्ड के बच्चों का क्लासेस ही. तो यू हैव स्टार्टेड कोलैबोरेटिंग विद स्कूल्स. सो देयर इज एंड नंबर ऑफ थिंग्स जो आप कर सकते हो. साथ ही साथ में आप अपनी ग्रोथ कहाँ पर रुक रही है, आप क्या गड़बड़ कर रहे हो अपनी लाइफ में, ये सब आप अपने सिग्नेचर एनालिसिस कर सिग्नेचर्स के थ्रू अपनी लाइफ को एक सही दिशा दे सकते हैं. सो एनीबडी हैज एनी क्वेश्चन, और कृतिका यू कैन टेक इट ओवर एंड आई टेक द क्वेरीज साइड बाय साइड आल्सो. मैम मेरे को ये सिर्फ इतना ही बोलना था कि मैंने आपको अपनी लाइव सिग्नेचर दिखाई, तो ऐसा ना हो कि कोई उसका मिसयूज करे के वैसा समथिंग. वो उसको मिसयूज कैसे करेगा? बहुत सारे होते हैं ना जो सिग्नेचर कॉपी करके बहुत कुछ कर सकते हैं. नो मैम, दैट इज नॉट पॉसिबल. सी, मैंने लाइव दिखाया है और कोई अननोन सारे है, इसीलिए मैं सिर्फ क्वेश्चन कर रही हूँ, अदरवाइज नहीं करती. नो, दैट इज नॉट पॉसिबल, बिकॉज यहाँ पर आपका सिग्नेचर सबसे पहले कॉपी, अगर लेट्स से कोई वर्स्ट टू वर्स्ट आई एम टॉकिंग अबाउट यू, दैट इज वेयर आपको इस कोर्स में ये सिखाया जा रहा है कि सिग्नेचर अगर डिफरेंस भी आता है तो वो क्या है और कैसे आप पकड़ सकते हो कि कॉपीड है नहीं कॉपीड है, ये सब कुछ सिखाया जा रहा है. ना मैम, मैं आपको वो नहीं बोल रही हूँ. हाँ. तो क्लास की बात मैं बाद में कर रही हूँ, मैंने जस्ट अभी ये बता रही हूँ कि क्लास शुरू होने से पहले मैंने बताया कि ये है, आपने मेरे को जजमेंट दिया. हाँ. तो इधर बहुत सारे होंगे जिन्होंने सिग्नेचर देखा होगा, मेरे को ये क्वेश्चन है. मैम कोई यहाँ पर उस पॉइंट ऑफ व्यू से आता ही नहीं है, पहली बात ये है.